अरे दोस्तों, चुड़ैल ने एक बच्चे को चुरा लिया है और उसे किसी जानवर के अंदर छुपा दिया है। चलो देखते हैं, क्या वो ड्रैगन में है? नहीं, यहां तो नहीं मिला। अब देखते हैं हाथी में। अरे, इसमें भी नहीं है। तो चलो, अब पहलवान गोरिल्ला में ढूंढते हैं। अगर बच्चा यहां भी नहीं मिला, तो उसकी मम्मी का तो रो रो कर बुरा हाल हो जाएगा। पर उसे देखने से पहले फर्स्ट लाइक वीडियो एंड सब्सक्राइब एंड क्लिक द शेयर एंड क्लिक द फेसबुक। उसके बाद ऐसा मैजिक होगा। अगर भरोसा नहीं है तो चेक करके देख लो।